मुझे पॉली पैलेट चाहिए प्लीज। वो पापा की दादी की नकल करता है। कैसे करता नकल? ऐसे। हेलो पाली, हेलो पाली, हेलो पाली। अच्छा, पर तुम्हें पॉली पैरेट चाहिए क्यों? क्योंकि मुझे एक पैट चाहिए। तो पॉली पैरेट पैट होता? हाँ। हाँ, तो हम पैट में डॉगी क्यों ना लाए? मुझे तो डॉगी पसंद है। तो फिर आप मेरे लिए पॉली पैलेट जाने ना। हाँ, मेरे लिए पपी डॉग। पपी डॉग? हाँ, अच्छा लगता है आपको क्या? हाँ, मुझे भी पसंद है। मुझे दोनों पैट पसंद है। दोनों पैट पसंद है? हाँ। अच्छा। आपको दोनों पैट पसंद है? हाँ, मुझे भी पसंद है। तो फिर